भाई साहब ये खांसी के लिए बहुत अच्छी दवा है, पुरानी से पुरानी खांसी। बस ये है कि आदमी को सब्र करना होगा। लोग क्या चाहते हैं ना कि बस खाए नहीं और बस आराम मिल जाए, तो ऐसे थोड़े होता है। आयुर्वेद तो धीरे धीरे अपना काम करता है ना। अब ये पत्ती है, अब इसकी एक पत्ती आप पानी में उबाल लीजिए, गुड़ डाल लीजिए, काली मिर्च अदरक वगैरह डाल लीजिए और पी लीजिए उसको। और नियमित रूप से 5-6 दिन पीजिए। देखिए आपका जो पुरानी से पुरानी खांसी जो कि किसी भी दवाई से नहीं ठीक होती है, वो इससे ठीक हो जाएगी। मिलता कहाँ है अमरूद का पेड़ जो है। अब हम लोग किस्मत वाले हैं कि हमारे बगल में ही है। अभी मकान बन जाए तो हो गया, सब गायब।